मैं जा रहा हूँ सिर्फ अकेला All these ही। ones and zeros, nothing in between. But there's so much more to me than eyes can see. हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक दिस व्लॉग। तो कैसे हो आप सब? आई होप आप सभी बहुत अच्छे हो। ठंड में तो बाहर बहुत ज्यादा ठंड, और मम्मा ने मेरे को आज बहुत जल्दी उठा दिया कि 7 बजे उठा। मैं उठता हूँ हमेशा 8 बजे, 8:30 बजे। तो आज जल्दी उठा दिया, तो पहले नहा के आता हूँ। मैं सिर्फ नहाने के लिए उठाया, नहा तो बाद में लेता है यार। इतनी जल्दी उठ कर नहाने का क्या फायदा। तो नहा कर आता हूँ। तो फाइनली मैं नहा धोकर आ चुका हूँ। अभी यहाँ पर बैठ गया वापस अंदर आके, क्यों नहाने के बाद बाहर धुंध है ना, तो इसीलिए मैं धुंध उड़ जाएगी उसके बाद ही बाहर चलेंगे, तब तक अंदर ही बैठे रहेंगे मस्ती से। तो अभी हम आ चुके हैं अंदर से बाहर। तो बाहर इतनी धुंध तो नहीं, धुंध तो चली गई। तो अभी खाएंगे खाना। खाना खाते हैं। किसकी सब्जी? आलू गाजर की सब्जी है। तो मैं खाना लेकर आता हूँ, यही यहाँ पे बैठ के खाएंगे। तो यहाँ पे मैं लेके आया हूँ अपने लिए रायता और आलू गाजर की सब्जी। अभी लेके आता हूँ रोटी। रोटी खाएंगे। कटा पड़े पहला एक उठाता हूँ प्लेट। आले फेंक दे, मुंडो पड़ गयो। रोटी दे दो मेरे नाल ज्यादा ही रोटी तू दे दो रोटी। यहाँ पर बैठ के खाएंगे सोफे के ऊपर। पहले इधर यहाँ पर बैठ सोफे के ऊपर बड़े मजे से। तो अभी हमने अपना खाना फिनिश कर लिया और अभी जाएंगे बाहर। बाहर का शॉप पर। शॉप से आने के बाद हम जाएंगे बाइक लेके बाहर गांव का एक चक्कर लगा। ठीक है, तब तक आप कहीं जाना मत। तो यार ये दूध तो निकल का नाम ही नहीं ले रहा। आधा घंटा हो गया पूरा, अभी तक ऐसे पड़ा है। अरे हो जा गर्म, अभी तक गर्म ही नहीं हुआ। तो फाइनली यहाँ पे दूध गर्म हो गया। चलते हैं बाहर यहाँ से, थोड़े हाथ सेकते हैं। और यहाँ पे आग पड़ी है। तो फाइनली दोस्तों मैं आ गया था घर पे। घर पे आने के बाद चाय पिए। चाय पीने के बाद अभी जा रहा हूँ लड्डू को लाने। गाड़ी लेकर अभी जाएंगे, लड्डू को लेकर आएंगे सब बोना। अब तो मैं जाऊंगा तो बस मैं जाऊंगा। अब चलेगी नहीं। ये सिस्टर भी जा रही है, ये देखो भूतनाथ भूतने। मैं गाड़ी स्टार्ट करता हूँ, तो अब तक आ जा। चल रहा तो आज टाइम लाग से चाह पी लेता है, तो गाड़ी काट दूंगा। थोड़ी मोटी साफ कर ली, माड़ी मोटी साफ सफाई पड़ी है माँ। वाह, एक सेल्फ में स्टार्ट। थोड़ी सी सफाई कर लेते हैं, गाड़ी के शीशे शीशे साफ करते हैं ताकि अच्छे से दिखे यार। मोड़ आ गई। तो अभी मैं जा रहा हूँ सिर्फ अकेला ही। आते वक्त आएगा मेरे साथ लड्डू, उसकी मम्मा और भावेश, 3 जने होंगे आते हुए। तो अभी
अभी जाने वाले हैं हम सीधा डायरेक्ट। काश मेरे पास खुद की गाड़ी होती तो मैं भैया तारो एक दिन भी घर पे नहीं रुकता। और ना एक दिन खुद की गाड़ी ले लेंगे, उसके बाद देखो आप इतने मस्त मस्त ट्रिप निकालेंगे ना। मेरे को बहुत शौक है गाड़ियों का सच में। जाओ ताऊ, हाय हाय। गाड़ी में गर्मी साउंड आता है गाड़ी का शीशा खोलते। हम शीशा बंद ही रखने वाले हैं, बस हम शीशा नहीं खोलेंगे। चलो गाँव आ गया, पन्नी वाला ये पन्नी वाला गाँव दिखा। ये है पन्नी वाला गाँव। एक मोड़, ये दूसरा कट मारा। मोड़ हो गई, साइड रही हो। प्यार से गाड़ी अपनी चाहिए और बट चलाओ प्यार से। रास्ते में कोई पतंग मिली तो पतंग लेंगे यार रास्ते से। जैसे मेरे को जाना पड़ता गाँव के अंदर। इधर रोड जाती है लेफ्ट साइड में और एक सीधा हम चलेंगे सीधे। ये रोड है बस थोड़ी अखली वाली। ये वो इंटरलॉक वाले हैं तो इस पे थोड़ी ज़्यादा खर्च करेंगे। कैमरे में पता चल रहा होगा। ऐसी गाड़ी लेंगे हम। वैसे मेरी फेवरेट गाड़ी है फास्ट स्प्लेंडर वोल्वो। क्या है वो वाइट ट्रैक्टर आ रहा है, इससे पहले निकाल लेते हैं। वो डाल दिया ना कहीं पे। वाह पैदल पैदल चलते आ रहे हैं। पैदल ही आ रहे हैं, क्या बात है। ये पैदल आ गए लड्डू, आ गए लड्डू है। Guess I didn't know it would end this way. One drink too much and I could see your face. Why did I let you go? How could I let you leave? Will I ever see you? And do you think of me? Love, let me go, 'cause I've been holding up for far too long. I've been fighting and keeping strong. Now you just gotta let me go.
हम आ गए घर पे वापस भविष्य को लेकर। कहा भविष्य, ये रहा भविष्य। हेलो करते भविष्य, हेलो हेलो करे, हेलो कर दे, हेलो कर दे। हेलो कर, हाँ ये हेलो कर दे। ता ये ना Keep it strong. So now I'm moving on. I don't wanna feel the same. So love, just let me go. ये केक रहा लड्डू है किन्ना। हाँ बट्ठर में सारा रख देंगे माँ, सारा ही रख दे चुके। हाँ इनमें कितना रहेगा? दो। हाँ दो लिया, खड़ा आओ उडियो कौन हो। बस रख दिया। आज मैं लेकर हूँ फर्स्ट टाइम घर पे कुलचा। मम्मी भी खा रही है, भाई भी खा रही है, सब भी खा रहे हैं। आप भी खाओ। कैसा लग रहा है? मस्त है एकदम। तो अभी हमारी कुलचा पार्टी हो गई और अभी इतनी बहुत लकड़िया। तो फाइनली अब मौसम रखा है खराब, रात को आ सकती है बारिश, इसीलिए बहुत जल्दी जल्दी से हम थोड़ा बहुत जो बिगने वाला सामान है उसको सेट कर देते हैं। ठीक है, तो आज के ब्लॉग को करते हैं यहीं पे ख़त्म। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय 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 बाय।